तो ये देख सकते हैं एसी फ्लैशिंग के लिए केमिकल का यूज किया जा रहा है। सलाम नमस्ते सत श्री अकाल दोस्तों, यहाँ पे एक एसी को फ्लैशिंग का काम चल रहा है। एक लिक्विड केमिकल गैस आता है जो फ्लैशिंग के लिए यूज किया जा रहा है, वही केमिकल यहाँ पे यूज किया जा रहा है। तो दोस्तों वो कौन सा गैस है आप लोग गेस करके बता सकते हैं। जो भी टेक्नीशियन भाई लोग को भी पता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि यहाँ पे कौन सा केमिकल गैस यूज किया जा रहा है। कम करो।